السلام علیکم ناظرین، آئی پلس ٹی وی اور گوبیز لیب کی جانب سے آپ کا اس پروگرام انٹرپرینرشپ ڈیولپمنٹ میں خیر مقدم ہے۔ اب تک ہم نے 6 مختلف سیشن کیے ہیں اور اس پروگرام کو رزوی انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ میں جو آرگنائز کیا جا رہا ہے، جس میں بزنس اپارچونیٹی سے لے کر بزنس کے اسٹیبلشمنٹ تک کے تمام مراحل کو کور کیا جائے گا۔ آج کے اس سیشن میں، جو کہ سیشن نمبر 7 ہے، جس میں ہم مارکیٹنگ کے اوپر بات کریں گے۔ مارکیٹنگ کا جو کنسیپٹ ہوتا ہے وہ بزنس اور انٹرپرینرشپ کے لیے ایک بہت ہی امپورٹنٹ کنسیپٹ ہے۔ مارکیٹنگ جو کی جاتی ہے وہ مال تجارت کو فروخت کرنے کے لیے کافی ہیلپ فل ہوتا ہے۔ ہم اپنے پروڈکٹ کو، اپنی کمپنی کو مارکیٹیبل بناتے ہیں، اس کی پیکیجنگ کرتے ہیں، اسے اٹریکٹیو بناتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے پہلے جو تجارت کی، اس تجارت کے دوران آپ کی امانتداری، دیانتداری، اخلاق کے ذریعے جو لوگ امپریس ہوئے، لوگوں کا آپ نے دل جیتا، یہ جو کیریکٹرسٹکس تھی وہ ایک مارکیٹنگ کی طرح ایکٹ ہوئی۔ آپ کا حسن اخلاق جو ہے نے مجبور کیا لوگوں کو یہ ماننے پر کہ آپ حق پر ہیں، اور یہ ساری جو کیریکٹرسٹکس، امانتداری، آپ کی دیانتداری، آپ کا اخلاق، یہ ایک مارکیٹنگ کی طرح کام کیا جب آپ نے دین کی دعوت کا کام شروع کیا۔ مارکیٹنگ کے سلسلے میں علماء کرام قرآن کی جو آیت بیان کرتے ہیں، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ، کہ آپ جو ہے لوگوں کو بلائیے اچھے طریقے سے اور حکمت کے ذریعے، اچھی باتوں سے اور حکمت کے ذریعے۔ تو مارکیٹنگ میں ہمیں جو اسٹریٹجی یوز کرنا ہے اور اچھی طریقے سے ہم بات کر کے لوگوں کو اپنے پروڈکٹ کی طرف لے کر آئیں۔ اب ایک بات کا یہ دھیان رکھنا چاہیے مارکیٹنگ میں کہ ایتھیکل پریکٹس بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ مارکیٹنگ میں ہم کچھ چیزوں کو چھپا لیتے ہیں یا اسے ہم ایگزاگریٹ کرتے ہیں۔ ان چیزوں کا ہم خیال رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی چیزوں کو چھپانے سے منع فرمایا۔ ایک واقعہ آتا ہے کہ ایک بار ایک شخص گیلے غلے پر سوکھا غلہ ڈال کر اسے چھپانے کی کوشش کر رہے تھے، جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ اسی طرح کمپنی کی برانڈنگ، جو کہ مارکیٹنگ کا ایک حصہ ہوتا ہے، وہ بھی آج ہم اس سیشن میں دیکھیں گے۔ اور اس کے لیے جو ریسرچ اسکالرس ہیں، انہوں نے سورہ قلم کی آیت کو کوٹ کیا ہے، سنا سمہو عل الخرطوم۔ اس آیت کے ذریعے برانڈنگ کے بارے میں ریسرچ اسکالرس نے سپورٹنگ آیت کے طور پہ پیش کیا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں رضوی کالج کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ، دیکھتے ہیں کہ مارکیٹنگ کس طریقے سے بزنس میں کیا جائے اور اس کے کیا ایکٹیویٹیز ہمیں کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ اوکے، سو نیکسٹ ٹاپک از مارکیٹنگ فار اسمال بزنسز، اسینشلی اسمال بزنسز۔ اس کے لیے بیکاز انیشیلی ابھی زیادہ آپ لوگ بھی اسٹارٹ کرو گے تو اسمال بزنس ہی آپ کا ہوگا۔ مارکیٹنگ از اے ویری فیوریٹ ٹاپک آف مائنڈ، آئی ایم اے ہارڈ کور مارکیٹر، میرا ایکسپرٹیز ہی مارکیٹنگ میں ہے۔ ٹیکنالوجی ابھی بھی تھوڑا سیکھنے لگا ہوں ود گائیڈنس ود دیز پیپل۔ سو مارکیٹنگ، لیٹ دی ایکسپورٹ اسٹارٹ فرسٹ، اس کے بعد تھوڑا سا میں اپنا بیچ میں کنٹریبیوشن اپنا میں دیتا رہوں گا۔ ایکٹیویٹی کی جو بات ہو رہی ہے نا، ایکسرسائز کی، جیسے جو ہم لوگ کو بتایا گیا تھا کہ یہاں پر جو لوگ اٹینڈ کر رہے ہیں، دے آل آر اسپائرنگ ٹو بی این انٹرپرنر، رائٹ؟ تو یہاں پر جو آپ کا آبجیکٹیو یہ ہے کہ آپ کو آگے چل کے انٹرپرنر بننا ہے، ہمارا آبجیکٹیو یہ ہے کہ دیکھنا اس میں سے یہ ہے کہ کتنے لوگ کو ہم جو ہے نا انکیوبیٹ کر سکتے ہیں۔ جیسے بتایا کہ گوبیز لیب جو ہے نا، یہ اس کے دو ڈفرینٹ بزنس ماڈلس ہیں نا۔ ایک ماڈل یہ ہے کہ وی آر ورکنگ ود دا انسٹیٹیوٹس ٹو سیٹ اپ دا انکیوبیشن سینٹر ود ان دا انسٹیٹیوٹ، ٹھیک ہے؟ رائٹ ناؤ جیسے ہم ایک وشو نکیتن انسٹیٹیوٹ ان کھپولی اور ایک جہانگیر آباد ان لکھنؤ، اینڈ ریسنٹلی وی اسٹارٹیڈ ان مہاراشٹر کالج ان ممبئی، ٹھیک ہے؟ تو ان کے ساتھ میں ہم کام کر رہے ہیں۔ تو ایک جو بزنس ماڈل کا بھی، ہاؤ ڈو وی میک ریونیو، تو ایک تو یہ ہے کہ سیٹنگ اپ دی انکیوبیشن سینٹر ود ان دا انسٹیٹیوٹ۔ سیکنڈ، کہ جو مرول میں آفس ہے گوبیز لیب کی، وہاں پر ہم جو ہے جو اسٹوڈنٹ ہو آر آلریڈی پاسڈ آؤٹ، سی نارملی جو انسٹیٹیوٹ میں جو سیٹ اپ ہو رہا ہے نا انکیوبیشن سینٹر، وہ فار ایگزسٹنگ اسٹوڈنٹ کے لیے ہے۔ تو اگر مان لو کہ بھائی مہاراشٹر کالج سے یا کسی اور انسٹیٹیوٹ سے لوگ پاس آؤٹ ہو چکے ہیں اینڈ دے ہیو ایکسائٹنگ آئیڈیا، ٹھیک ہے، تو اس آئیڈیا کو، اینڈ اف دے ہیو دا ایمبیشن ٹو اسٹارٹ وینچر، تو کیسے ان کو ہم انکیوبیٹ کریں، رائٹ؟ بیکاز دا انسٹیٹیوٹ ول ناٹ الاؤ۔
तो उसके लिए हमने जब अपना प्राइवेट इंक्यूबेटर दैट्स अ सेकंड बिजनेस मॉडल फॉर अस फॉर गोबीज लैब कि हमने मरोल में जो ऑफिस है हमारी वहां पर हम जो है ना उनको इंक्यूबेट कर रहे हैं ठीक है राइट नाउ थ्री डिफरेंट स्टार्टअप्स हुआ इंक्यूबेटेड तो एक ऑब्जेक्टिव हमारा ये प्रोग्राम जो यहाँ हम कर रहे हैं ठीक है इन रिजवी इंस्टीट्यूट और उसका जो जो आइडियाज भी आएंगे ना आपके पास सो वी वॉन्ट टू एनालाइज दैट ठीक है कि भाई यहाँ पे जो आइडियाज आ रहे हैं ठीक है उसमें पोटेंशियल कितना है और इसमें से हम किसको जो है ना इंक्यूबेट कर सकते हैं या गेटिंग द आइडिया तो आपके जो बिजनेस आइडियाज हो ना जस्ट फोकस ऑन सीरियसली जो है ना उसके ऊपर ठीक है सो दैट वी कैन फाइंड आउट और उसमें से अगर आपको नहीं करना है तो कोई और करेगा राइट अगर आप में वो बिकॉज योर ऑब्जेक्टिव इज टू बिकम एन एंटरप्रेन्योर राइट एटलीस्ट दैट ड्रीम इज देयर है ना तो वो हमको हेल्प करेगा टू एनालाइज दैट ठीक है तो उसको वी आर गोइंग टू इन्वेस्ट सीरियस टाइम टू इवेलुएट देयर एंड अंडरस्टैंड जो है ना कि क्या पोटेंशियल है एंड समटाइम्स इट इज जो है ना अभी जस्ट ओवर द वीकेंड इट वॉज बियॉन्ड आवर एक्सपेक्टेशन कि हम जो दूसरे इंस्टीट्यूट में थे महाराष्ट्र कॉलेज में एंड अ ब्यूटिफुल आइडिया विच केम अप विद के एग्रीगेटर ऑफ सलून यू नो द बार्बर्स ठीक है वी हैव हर्ड अबाउट एग्रीगेटर ऑफ सो मेनी थिंग्स राइट ठीक है लेकिन सलून जो है ना कि आपको घर बैठ के ठीक है आपकी सारी जो है ना हेयर कटिंग एंड ऑल द सर्विसेज जो है ना गुड आइडिया राइट कमिंग आउट फ्रॉम अ स्टूडेंट ठीक है एंड अ सिमिलर आइडिया वॉज पेस्ट बाय एन एंटरप्रेन्योर हु इज रेजिंग अ फंड फ्रॉम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट ठीक है सो दैट मीन्स आइडिया इज द राइट टाइम अब अगर वो बच्चा आगे निकल गया थोड़ा सा वन स्टेप अहेड इफ समबडी कैन मेंटर हिम ठीक है कि भाई यू ऑल्सो अप्लाई फॉर 5 to 7 crores ऑफ फंडिंग इफ समबडी हैज अप्लाइड टू अ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट और उसको मिल सकता है तो आपको भी मिल सकता है एंड आइडिया इज गुड राइट तो ऐसे आइडियाज जो है ना आपके पास में से भी आएंगे सो इट विल बी रियली फ्रूटफुल फॉर बोथ ऑफ अस ठीक है फॉर अस टू ऑर्गेनाइज द सेशन हियर एंड फॉर यू टू अटेंड हियर है ना ठीक है सो वील स्टार्ट विद द मार्केटिंग लेटर पार्ट ऑफ द मार्केटिंग का जो है जो डिजिटल मार्केटिंग है स्पेशली और जो केस स्टडी है वो नाजिम विल कवर उसके पहले जो है ना जस्ट ब्रीफ अबाउट द मार्केटिंग और आप लोग तो ऑलरेडी मतलब माइकल पोर्टर्स 5 forces यू हैव स्टडीड राइट ठीक है एज वी नो इंडस्ट्री में नॉर्मली जो है 5 forces का जो एप्लीकेशन होता है वो किसके लिए होता है व्हाई डू यू यूज 5 forces टू एनालाइज द इंडस्ट्री राइट सो 5 forces इज यूज एज अ स्ट्रेटेजिक टूल राइट टू एनालाइज द इंडस्ट्री आप इंडस्ट्री को एनालाइज कब करते हैं व्हेन यू आर गोइंग टू स्टार्ट योर ओन बिजनेस राइट न्यू प्रोडक्ट जो है ना और गो टू न्यू मार्केट समबडी सेड गुड या है ना तो दैट मीन्स कि जो 5 forces है इवन दो इज अ स्ट्रेटेजी टूल फॉर एनालाइजिंग द इंडस्ट्री लेकिन इसको इंडस्ट्री में जो है ना फॉर मार्केटिंग और सेल्स दोनों के लिए यूज किया जाता है ठीक है व्हेन वी कम टू सेल्स सब्जेक्ट वी विल टॉक अबाउट दैट और एक्चुअली हमने सेल्स के लिए रखा था जो है ना 5 forces फॉर सेल्स बट देन वी विल टॉक अबाउट इन द मार्केटिंग स्ट्रेटजी ऑल्सो ठीक है तो स्ट्रेटजी चाहे आप बिजनेस स्ट्रेटजी बना रहे हो ठीक है या योर ग्रोथ स्ट्रेटजी या मार्केटिंग स्ट्रेटजी और सेल्स स्ट्रेटजी नॉर्मली द माइकल पोर्टर्स 5 forces अलॉन्ग विद पेस्टल एनालिसिस हम यूज करते हैं ठीक है तो उसको टच करके जो है ना देन वील गो फॉर दी ऑनलाइन मार्केटिंग और फिर उसका ऑब्जेक्टिव ये है ना कि वंस वी अंडरस्टैंड दैट तो आपके जो आइडियाज हैं एज यू सेड कि भाई नया बिजनेस शुरू करने के पहले भी वी यूज दी पोर्टर 5 forces टू एनालाइज द इंडस्ट्री तो आपके जो आइडियाज आए हुए हैं ना ठीक है फॉर सर्टेन इंडस्ट्री ओनली भाई किसी ने एयरलाइन इंडस्ट्री किसी ने फूड इंडस्ट्री किसी ने मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के लिए किया होगा ना इजंट जो आइडियाज आते हैं इट बिलोंग्स टू सर्टेन इंडस्ट्री राइट तो हम क्या करेंगे कि पोर्टर को 5 forces को यूज करके जिस इंडस्ट्री में आपका आइडिया है जिस इंडस्ट्री में आपका आइडिया आया है उसका एनालिसिस जो है ना ठीक है विल यूज द 5 forces ऑफ पोर्टर ठीक है और वो जो सेकेंड टेबल है ना उसके अंदर शीट के अंदर इज फॉर दैट ठीक है सो विल स्लाइटली टच बेस इन अ मार्केटिंग स्ट्रेटजी कि किस तरह से हम लोगों ने इसको यूज किया है ठीक है विल ऑल्सो टॉक अबाउट हिज स्ट्रेटजी फॉर सेल्स स्ट्रेटजी ठीक है एंड देन विल प्रोसीड ऑन द ऑनलाइन मार्केटिंग ठीक है तो नॉर्मल डेफिनेशन ऑफ मार्केटिंग
how do you simply define a marketing? Okay, the job of marketing team or the marketing is to basically help the sales team to sell, isn't it? Ultimately, the sales division is the one who brings the money to the company. है ना, जो सेल्स के लोग हैं फील्ड पर जाके पैसे लेकर आते हैं बाय सेलिंग दी प्रोडक्ट सर्विसेज सॉल्यूशन टू द एंड कस्टमर्स. जो मार्केटिंग की टीम होती है या जो मार्केटिंग फंक्शन होता है टू फैसिलिटेट टू हेल्प द सेल्स ऑर्गेनाइजेशन, दैट्स अ बेसिक कंसेप्ट ऑफ मार्केटिंग, इजंट इट. अब उसकी जो हाउ दे डू इट, दे यूज द डिफरेंट टूल्स टेक्निक्स मैकेनिज्म, राइट. And one of the ways which we, when we start the marketing division or whenever you start your strategy to penetrate the market, pehli cheez aap ye karte hain ki marketing plan, which is also the part of the business plan. Theek hai, jab aapka business plan ban jata hai na, to usme ek jo component humne bataya tha marketing, ab wo marketing ka jo hai na, you basically establish a marketing plan document. Theek hai, so what is a marketing plan? Personally, me, I define it as a, if you have a marketing plan, it's nothing but a confidence. Yeah, confidence to sell, confidence to run your business, confidence to go for the IPO. If you don't have a marketing plan, which is a part of a business plan, then it becomes very difficult to run, sustain your business. ठीक है, अब marketing plan में होता क्या है, right? के you start with first knowing your product, right? Product and services, what is there in your product, what is your value proposition, isn't it, right? And what will be your strategy to go to the market, right? When we started, and as I mentioned ki in 2007 time frame or 8 time frame jab US economy down hui, to humne apni strategy, which is a business strategy, change the business strategy from focusing to US market, now to the Middle East market. ठीक है, अब यहां पर आपको अपनी marketing strategy change करनी होती है, right? Because अगर आप नए region में जा रहे हैं तो you are entering into a new market. ठीक है, so new market के लिए भी आपको एक analysis करना होता है, right? For a new market, you are doing an analysis because all together you are going to face a new industry, right? तो जब हमने वहां पर प्लान किया मिडिल ईस्ट में, तो जैसे मार्केटिंग का ये होता है कि भाई अनलेस यू हैव अ यूनिक डिफरेंशिएटर, राइट, सेल्स में भी यही होता है, मार्केटिंग में भी यही होता है. ठीक है, तो आपका जो मार्केटिंग प्लान है उसमें आपको ये देखना कि आपका डिफरेंशिएटर क्या है, ठीक है. तो जब इन 1996-97 टाइम फ्रेम व्हेन आई वाज इन जापान वर्किंग फॉर सिटी बैंक, तो उस वक्त ये था ना कि अगर आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, एंड दैट टाइम लैंग्वेज वॉज नॉट एन इश्यू बिकॉज डिमांड इतना हाई था. ठीक है, कि भाई ठीक है, आप जो है एक पीसी पर बैठे हैं विच इज़ अ इंग्लिश पीसी, बाजू में एक जापानीज पीसी है, आप यहाँ पे सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हैं, यहाँ पे इसको जो है ना आप रन करके टेस्ट कर रहे हैं, बट चूंकि डिमांड वॉज हाई, ठीक है, तो नॉट नोइंग लैंग्वेज इज ओके, इजंट इट, बिकॉज डिमांड इज हाई ना. तो अब आहिस्ते आहिस्ते आई टी इंडस्ट्री मैच्योर हो गई, तो जब हमारी प्लान हुई यहाँ पर मिडिल ईस्ट में जाने की, देन वी बिल्ड अ स्ट्रैटेजी कि यहाँ पर जो लैंग्वेज है इज अरबिक लैंग्वेज, राइट, तो क्यों ना अपने सर्विसेज को, अपने सॉल्यूशन को, जो हमने अपने प्रोडक्ट बनाए थे उसको अरबिक लैंग्वेज में कन्वर्ट कर लें. ठीक है, एंड कन्वर्टिंग फ्रॉम इंग्लिश टू अरबिक लिटिल डिफिकल्ट, ठीक है, एज यू नो लेफ्ट हैंड राइट हैंड जो है ना. ठीक है, तो हमने पहले वो स्ट्रैटेजी बनाई, राइट, कि भाई टू फर्स्ट टेक केयर ऑफ द लैंग्वेज, राइट. तो आपका जो वैल्यू प्रोपोजिशन है, जो आपका डिफरेंशिएटर है, वो आपके एक मार्केटिंग प्लान में होना चाहिए, isn't it? Now, secondly, जो आपका वर्किंग एनवायरमेंट होता है, जैसे आप जब हम इंडिया में काम करते हैं तो वी नो कि कॉम्प्लायंस की जब बात आती है तो टैक्सेशन है यहां पर, है ना, एंड वी नो कि मिडिल ईस्ट में देयर इज नो टैक्सेशन, राइट, बट देयर इज अ कॉम्प्लायंस. ठीक है, हियर इन इंडिया अगर आपने 2 साल काम किया, स्विच किया जॉब, तो देयर इज नथिंग लाइक एंड ऑफ सर्विस बेनिफिट, है ना, आपने एक कंपनी में अपनी सर्विस को खत्म करके दूसरी कंपनी में गए, नो बेनिफिट, आप स्विच करते हो. ठीक है, द ओनली थिंग इज अपना पीएफ लेकर, जो प्रोविडेंट फंड होता है वो एक कंपनी से लेकर दूसरी कंपनी में आप जाते हैं. ठीक है, बट वहां पर ऐसा है कि नहीं, आपने अपनी सर्विस अगर खत्म की तो देयर इज एंड ऑफ सर्विस बेनिफिट.
सो दैट हैज़ टू बी कैलकुलेटेड. तो हमने क्या किया कि हमारे सारे जो प्रोडक्ट्स थे, स्पेशली वी हैड सर्टेन एम्प्लॉय रिलेशनशिप मैनेजमेंट प्रोडक्ट, तो उसमें वो सारे लोकलाइजेशन, वन इज अ लैंग्वेज चेंज, सेकेंड इज अ लोकलाइजेशन, तो वो हमने जब उसमें इंक्लूड किया, ठीक है. और उसके बाद में पहले वाइल वी वर डूइंग इट ऑन द इन द प्रोडक्ट, हमने अपने मार्केटिंग प्लान में उसको चेंज किया पहले, ठीक है. सी मार्केटिंग का जो इंपॉर्टेंस ये है ना कि भाई आप जो है वाइल इन्वेस्टिंग इन टू योर प्रोडक्ट, आप ऐसा नहीं कर सकते ना कि भाई पहले प्रोडक्ट में इन्वेस्ट कर दें उसके बाद में आप जो है ना मार्केट में जाएं. आपको अपने मार्केटिंग प्लान का जो डॉक्यूमेंट है, यू टू स्टार्ट चेंजिंग द मोमेंट यू चेंज योर स्ट्रेटेजी, ठीक है. तो इस तरीके से हमने उसको जो है ना अपने जो मार्केटिंग प्लान है उसको चेंज किया, अपने डॉक्यूमेंट्स को चेंज किया, ठीक है. एंड नेक्स्ट इज अ प्राइसिंग स्ट्रेटेजी, दैट्स ऑल्सो द पार्ट ऑफ द मार्केटिंग प्लान, ठीक है. कि अब आप जब मिडिल ईस्ट में जा रहे हैं तो आपको वहां पे कंपीट करना है, ठीक है, दूसरे लोगों से, नॉट ओनली जैसे इंडियन कंपनीज, लेकिन जो सराउंडिंग रीजन में जो कंपनीज हैं वो भी वहां पर हैं, ठीक है. कंपनीज फ्रॉम जॉर्डन, कंपनीज फ्रॉम इजिप्ट, बिकॉज दे आर ऑल्सो नोन एज अ सॉफ्टवेयर हब, ठीक है. तो आप वहां पे जब कंपीट कर रहे हैं तो आपको प्राइसिंग कंपटीशन में भी जो है काफी ड्यू डिलिजेंस करना होगा, राइट, कि भाई whether you compete with them or not, right? So with all these, you change your entire marketing plan. कि भाई आपकी value proposition क्या है, who will be your targeted customer, why would they buy from you, and with this, आप सारे अपने marketing plan in place करके parallelly आप अपने investment आपने start किया अपने product में, and then you go for the market penetration, ठीक है. अब इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये थी ना, जब हमने वहाँ पर ये plan किया, जब भी आप एक marketing का जो essential चीज़ ये होती है, ठीक है, yes we agree ki it is it helps to the your sales team, theek hai, but when you plan certain new region, right, you have to basically determine the market size, and that's a very essential for your marketing plan, right. If the market size is too small, jaise abhi hum jo plan kar rahe hai na with my recent visit to Rwanda and Uganda, theek hai, ki bhai wahan par jo hai agar hum एंटर करते हैं डायरेक्टली सेल्स को तो भेजते नहीं है, बिफोर सेल्स टीम लैंड्स देयर एज एन आर्मी टू सेल, आपकी मार्केटिंग टीम जो है ना वो एक्टिवेट होती है ना. सो एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम हमारी मार्केटिंग टीम जो वर्क कर रही है, ठीक है, कि भाई अगर हमें वहाँ पर जाना है इन युगांडा में या रवांडा में जहाँ से हमें बिजनेस इंटरेस्ट है, तो वहाँ की मार्केट साइज क्या है, राइट. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर मान लो हमें पता है कि भाई उसकी वहाँ पर जो पॉपुलेशन ही सब मिलाकर, ठीक है, 8 मिलियन पॉपुलेशन है, ठीक है, इंडस्ट्री जो है, अब अगर इसी को मान लो वहाँ जाने के लिए अगर हम मार्केटिंग स्ट्रेटजी में, ठीक है, वेदर शेल कंपनी ऑक्टोवेयर एज ए स्ट्रेटजी प्लान फॉर रवांडा और नॉट, ठीक है, अब उसके लिए अगर हमको माइकल के 5 फोर्सेस यूज़ करना हो, ठीक है, तो कैसे करेंगे हम. सो माइकल के पोर्टर के जो 5 फोर्सेस हैं, तो जो सबसे कोर है वो क्या है, राइवलरी, ठीक है. तो अगर आप देखें वहाँ पर तो ऑलरेडी साउथ अफ्रीकन कंपनीज, ठीक है, बेस्ड ऑन माय विजिट, ठीक है, साउथ अफ्रीकन की जो आईटी कंपनीज है विच आर मैच्योर कंपनीज, ठीक है, ऑलरेडी वहाँ पर हैं. इंडियन एमएनसीज, ठीक है, ऑलरेडी वहाँ पर हैं, ठीक है, जब से ये वर्ल्ड बैंक ने फंडिंग किया है तो ऑलरेडी वहां पर चली गई. तो मतलब कि वहां पर जो आपकी राइवलरी है, यू हैव टू कैटेगराइज बिटवीन लो, मीडियम एंड हाई, ठीक है. सो बिकॉज द रीजन इज न्यू, ठीक है, तो वी कैन से सब मीडियम, क्योंकि लो तो नहीं है, हाई भी नहीं है, क्योंकि स्टिल अननोन रीजन, की कितने लोग ऐसे हैं अभी उनको पता ही नहीं है कि ये भी एक कंट्री एग्जिस्ट करती है ना, रवांडा के नाम पर, युगांडा के नाम पर, इट्स अ वेरी स्मॉल कंट्री इज रवांडा, ठीक है ना. उसके जो अदर फैक्टर्स हैं, ठीक है, थ्रेट्स, तो आपके थ्रेड्स कौन से, दो थ्रेड्स हैं, फोर्सेस जो हैं, थ्रेड फॉर द न्यू एंट्रेंस एंड थ्रेड फॉर द सब्स्टिट्यूट, राइट. तो वहां पर अब जैसे जब मैंने एनालाइज किया, ठीक है, कि इट्स प्रीटी इजी टू एंटर इनटू दैट मार्केट. सिंपल एग्जांपल कि लेट्स टेक एंट्रिंग इनटू सऊदी रीजन फॉर द बिजनेस वर्सेस एंट्रिंग इनटू रवांडा, ठीक है. टुडे गेटिंग द business visa or the visitor visa for Saudi Arabia market is quite tough,
unless you know somebody there, ठीक है, who is ready to sponsor you, ठीक है, you can't go there as a business visa. Or let's say DR Congo. Congo is, I think, 90 times bigger than Rwanda. Same. The business visa is tough, right? तो वहाँ पर जो threat है, new entry in Saudi and Congo, the threat is low. Whereas in Rwanda, it's a visa on arrival. Anybody can go, ठीक है, and start the business. So threat is high, right? For substitute, if you try to analyze, what is the threat for substitute? Going there with, let us say, for example, for the healthcare industry, because it's an emerging market, isn't it, right now? And it's a trial market for other healthcare industry. People normally, the healthcare businesses, they go there for testing their, either the medicine or the devices in those markets, because labor is cheap, so you can get the resources in low cost, right? So substitute, the threat, it is there, right? Because anybody can come there, isn't it? What's your feeling about the threat to substitute? For a business of a healthcare software, if you say healthcare software, yeah, going to Rwanda, reaching out to the either the individual clinics or the hospitals, or let's say the government hospital. So what do you think about this threat? It could be high, right? Now the next, what are the two forces? Bargaining, right? Now, here we will talk about the bargaining potential, right? Now what do you think the bargaining potential for a healthcare software from their side, from the customer side? The bargaining potential, why it would be low? Because Africa, there is a lot of disease that is spread because of various factors, and the population is also high. So there won't be a shortfall of customers for the clinics. Absolutely, yeah. And then bargaining from the supplier side. So this is what right now our marketing team is doing. They're using the Michael Porter's five forces to analyze whether to build a strategy, whether we should first enter into that market or not, right? And then you have to also calculate, along with your five forces analysis, the market size. So how do you calculate the market size? The market size is too low. Does it make sense to invest into marketing and into sales, right? So you use the formula of finding out the population or your targeted potential customer, what is your opportunity and what is your penetration rate, right? And that's how you calculate your marketing market size, isn't it? When we are planning for our ICT industry, so unless you tie up with the government agencies, right, which can really sponsor your entire and give the funding to you, it becomes difficult to enter in the market size, which is too low. With an 8 million population, right, which is one third of, I think, Mumbai, and then the issue of the proximity, right, ki aapko jo travel karna hai wahan par, and then the challenge of a living is child, theek hai, jaise agar aapko pata hoga IT industry kafi, one of the exciting reason was ki agar aap IT industry mein jate hain to aapko travel ka kafi acha exposure milta hai, especially ki aapko US jane milta hai, aapko Singapore travel karne milta hai na, there was at one point of time it was a craze, right, theek hai. अब अगर रिसोर्सेस हैं, अगर उन्हें कन्विंस करना हो कि भाई आप गो फॉर असाइनमेंट टू रवांडा, ठीक है, सो इट बिकम्स डिफिकल्ट लाइक टू सेंड पीपल टू दिस काइंड ऑफ कंट्रीज, राइट, विच आर सो सेंसिटिव, है ना? तो वहाँ पर आके जो है ना, आपको काफ़ी चैलेंजेस आते हैं. तो ऑल दिस थिंग्स आर बेसिकली द जॉब ऑफ द मार्केटिंग टीम टू फिगर आउट द मार्केट साइज, योर चैलेंजेस लाइक यू नो टू पेनेट्रेट, एंड देन यू हेल्प योर सेल्स टीम to take a decision whether you want to focus in that market or not. Theek hai na? So that just was kind of experience we wanted to share about ke ek jo marketing team ka jo function hota hai, in a real life example mein, ki half of you will be joining the team jo hai na, theek hai. And next exciting jo cheez hai jo aaj marketing team kar rahi hai, aur mere khayal se jo traditional marketing strategy hoti hai versus the new one digital marketing,
So more than 60 to 70% time, the marketing team now spend time on digital and online marketing. So we'll talk about the various digital marketing initiatives which companies are right now focusing on. So digital marketing is pretty exciting. Everybody knows that most of the time people are spending, sab log apna time kaha spend karte hain, phones ke upar. There are traditional ways jahan pe kuch businesses, established businesses are still advertising on traditional businesses like hoardings, newspaper ads, TV ads. There are other ways as well. But the best part of digital marketing, jo dono mein differentiator hai, traditional marketing mein you cannot judge ki aapne jo spend kiya hua hai, the results jo uske aapko aate hai, let's say viewership, footprints, whatever you say, to wo aap usko judge nahi kar sakte. The best part of digital marketing is that you get to know ke how much. So let's say if I'm running, most of you are aware of the terms, right? Digital marketing ka, PPC, SEO, ye sab sare, these are all basic terms, right? So on digital marketing, you can actually track it. Chalo, theek hai, if I got this lead, to meko ye per lead cost kitna aaya, PPC pay-per-click kitna aaya. I've been very active on digital marketing because I am there associated with one startup, jo pura digital marketing ke andar hi, they help, they manage brands, they help brands in generating leads for them, unka marketing pura karna. So I'll just share case study with my brand, IEC India Entrepreneurs Club, jo humne kiya hua tha. Since day one, we have adapted digital marketing as our main source of marketing to the entrepreneurs. Okay? Now, jo hamara jo target audience hai, chahe wo SME bolo, startups bolo, entrepreneurs bolo, these are people jo most of the time they spend on their phones. Okay? Iske baad mein I'll share one more thing jo aage jaake jo ads hoga, that would be into, so now we have trend of e-commerce, right? Aage jaake ho jayega m-commerce, jo abhi bhi chal hi raha hai. Most of the people now shop from app, jo pehle website se karte the. Aage jaake wo ads ho jayenge aapke mobiles ke upar, zyadatar ads chalne lagenge aapke. So jo wo bhi trend start ho hi chuka hai. With IEC, what basically, from day one, we have started digital marketing. So, hum kaisa hota tha? So our basically one part is our membership, where the startup or the SME can become a member of our organization. Two things really worked well for us is digital marketing, and the other one is word of mouth advertising, jo aap logon ne padha hoga. I would say 50-50 for both of them. Because word of mouth marketing kab hota hai? When you give good service to your clients or customers, tab wo aage jaake logo ko bataega theek hai yaar ye acha hai. Now main thoda sa kam kar diya hu because mera bhi word of mouth zyada chal raha hai, mera bhi digital marketing kam ho raha hai. I do on a specific target basis. Let's say if I'm doing, main koi event karne ja raha hu, I'm doing some knowledge series ke yaar chalo meko educate karna hai startups ko ya businesses ko on funding, to main kaise karunga? One, to already humne bahut zyada pehle se kaam kiya hua hai, so we have a good database jahan pe hum email marketing kar lete hai, wahan se hamara responses aa jata hai. Still, agar lagta hai ki we need to fill that gap, what we do is digital marketing. Because we connect very easily with them. Theek hai? Now, what kind of digital marketing works? Aapko aapke business se relate karna hai. Koi advertise, so let's say there is Facebook marketing, jo abhi bahut zyada chal raha hai. Theek hai? Other one is LinkedIn marketing, jo bahut kam log use karte, depending on what type of industry it is. Theek hai? Depending on type of business, you have to decide ki aapke liye kaun sa ad chalega aapko, ya kaun sa marketing aapko best suitable rahega. For IEC, both works for me, LinkedIn as well as Facebook. Facebook works on one side, jahan se main koi event promotion karna hai, membership promotion karna hai, so Facebook works well for me. LinkedIn works jahan pe mujhe connections banane with the investors, ya mujhe mentors se connections banane wherein they can come in with the startup and they can work on that. LinkedIn marketing is costly as compared to Facebook marketing. ठीक है, Facebook तो आप चलो 1000 पे भी लगा दो तो आपका Facebook marketing हो जाता है. LinkedIn is pretty difficult. उसमें बहुत ज़्यादा आपको cost आ जाते हैं. On the other hand, अगर मैं अपना so what I have understood from my experiences that अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा B2C करने जाओ, which everybody knows कि Facebook marketing works best. ठीक है, SEO takes time. मैं कभी SEO के अंदर कभी मैंने आज तक किया नहीं IEC के लिए. But today, when you type entrepreneurship club or something like that, our ranking first page usually comes. I have never did SEO in my life for my IEC ka IndiaEClub.com, jo hamara website. Sir, kabhi maine SEO nahi kiya. It's just that thoda bahut reviews aate gaye. We have gained reviews, good reviews from our customers. Se kya humne kaam kiya hua hai. The events that we did, to uska kya feedback aaya hua hai. All those have ranked IEC on the top.
और एंड ऑब्वियसली SEO इज अ स्लो प्रोसेस. आप ऐसा नहीं कि आज से स्टार्ट करोगे कल आपको रिजल्ट आ जाएगा कि चलो ठीक है xyz.com आपका फर्स्ट पेज पे आ जाएगा. सो हम भी जब किसी क्लाइंट को सजेस्ट करते हैं SEO के लिए, वी गिव देम मिनिमम टाइम ऑफ 3 to 5 months कि इतना टाइम लगेगा आपका पूरा सेट करने के लिए. एंड देर आर अदर टेक्निकलिटीज दैट वी नीड टू गेट इन टू, ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन, ऑफ पेज आप लोगों को पता होगा ऑफ पेज ऑप्टिमाइजेशन, देन देर आर हाइपर लिंक्स, ब्लॉगिंग इज अ गुड सोर्स. सो आप कोई भी बिजनेस करो, इफ इट्स B2C, रिलाई मोर ऑन फेसबुक, विच आई थिंक कि वो ज़्यादा इफेक्टिव रहता है. बी वेरी मच एक्टिव, ठीक है. कोई लोग वो डिटॉक्स कर लेते हैं फ्रॉम डिजिटल मार्केटिंग, मैंने भी ट्राई किया बट नहीं होता है वो. सो बिकॉज बिजनेस, माई एंटायर बिजनेस रन ऑन डिजिटल मार्केटिंग. अगर मैं उस पर एक्टिव नहीं रहा ना, आई कैन मिस ऑन मोस्ट ऑफ द थिंग्स. मेरे को फेसबुक के ऊपर बहुत सारे इंक्वायरीज आते हैं एंड आई एम द ओनली पर्सन जो मैं अपना क्विक ये करता हूँ. ऑल्दो देयर इज अ बैक एंड टीम, बट आई यूजुअली ट्राई कि मैं उनको रिस्पॉन्ड करूँ, बिकॉज जितने अच्छे तरीके से मैं अपने बिजनेस को पहचानता हूँ कोई और नहीं पहचान सकता है, ठीक है. सो B2C, अगर आपका कोई प्रोडक्ट है, यू कैन रिलाय मोर ऑन फेसबुक मार्केटिंग. देर आर सो मेनी कैंपेन्स दैट यू कैन रन. लीड जनरेशन होता है, ब्रांड अवेयरनेस होता है, यू कैन बूस्ट अ पर्टिकुलर पोस्ट, यू कैन बूस्ट अ पर्टिकुलर पेज, यू कैन गेट लाइक्स. देर आर पीपल जो आपको 200 रुपये में 500 रुपये में लाइक्स दे देंगे. डोंट गो विद दैट, बिकॉज वो मतलब नहीं, बिकॉज वो आपसे वो टारगेटेड आपका ऑडियंस नहीं रहेगा. वो ठीक है, वो पेज पे दिखेगा आपको यू हैव 10,000 लाइक्स, 1,000,000 फॉलोअर्स, वो काम कर जाता है वहाँ पे दिखने के लिए. बट एट दी एंड, सो वेन जब मैं किसी का पेज देखता हूँ, वॉट आई सी, चलो ठीक है लाइक्स में देख लेता हूँ, मेरे को 5,000-10,000 लाइक्स दिख जाते हैं. अदर थिंग वॉट आई सी इज एंगेजमेंट क्या है पेज के ऊपर. तो ठीक है चलो डेली पोस्ट कर रहा है नहीं कर रहा है. इफ़ यू हैव अ बिजनेस यू डेली पोस्ट, बिकॉज उससे ज़्यादा अच्छा आपका ये सजेस्टेड जो आते सजेस्टेड पेजेस, तो उसमें आपका ज़्यादा ये होता है. तो एंगेजमेंट में कैसा होता है कि आपने एक पोस्ट किया तो कितने लोगों ने उसके ऊपर आपको कमेंट किया, लाइक किया, दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. खाली वो पेज लाइक से मैटर नहीं करता. इफ़ यू हैव मोर एंड मोर पीपल एंगेज विथ यू, तब आपका वो ब्रांड रिकग्निशन ज़्यादा होगा, ठीक है. सो दैट्स हाउ B2C इज. कोई भी प्रोडक्ट आप कर रहे हो तो फेसबुक वर्क्स वेरी वेल. इफ़ यू वॉन्ट टू मेक कनेक्शंस विद द कॉर्पोरेट, विद द फाउंडर्स, CEO, CXOs लेवल, यू कैन गो ऑन LinkedIn. वॉट आई हैव अंडरस्टूड इज, आपने सब जगह पे सुना रहेगा, योर नेटवर्क इज इक्वल टू योर नेटवर्थ. ये सुने हो आपने, ठीक है. यू हैव टू बिल्ड योर नेटवर्क. अगर आपका नेटवर्क स्ट्रांग है ना, सो एज ही सेड, ही इज अ नेटवर्किंग गाय. आई एम ऑल्सो नेटवर्किंग गाय. आई लव टू गो आउट, मैं लोगों से मिलता हूँ, मैं सब काम करता हूँ. आई एम द होल एंड सोल मार्केटिंग पर्सन फॉर माई कंपनी. मैं बाहर जाके लोगों से नेटवर्किंग जब करता हूँ तब मुझे अच्छा लगता है, ठीक है. और जब वो आप रिलेशन बनाते हो, पता नहीं कहाँ से क्या हो सकता है. यू नेवर नो, नॉट स्पेसिफिक टू योर बिजनेस, बट कुछ भी हो सकता है. आई मीट न्यू एंड न्यू इन्वेस्टर्स. पता नहीं, मेरे पास कोई अभी रिसेंटली आई विजिटेड पुणे, मेरे पास एक डिफेंस का कोई तो एक प्रोडक्ट था, विच आई काफ़ी टाइम से मेरे को उसके लिए फंडिंग नहीं करा पा रहा था मैं. बट अभी जब मैं उस एक बंदे को मिला था, ऐसे ही मिला था, वी जस्ट सैट इन अ कॉफी शॉप, और फिर वो बोला, अरे मेरे पास डिफेंस के लिए बहुत सारा फंड पड़ा हुआ है, तो क्या कर सकते, मुझे आइडिया बताओ. तो बोला, अरे आइडिया तो हमारे पास है, हम आपको बताते. सेम देर आर सेक्टर एग्नोस्टिक फंड्स. डेटा एनालिटिक्स के ऊपर किसी का कुछ फंड है, IoT के ऊपर अलग अलग फंड है. हाउ आई मीट दीज पीपल इज थ्रू LinkedIn और थ्रू नेटवर्किंग इवेंट्स, ठीक है. तो आपको आपका जो नेटवर्क है वो बहुत स्ट्रांग बनाना है. ऑन दी अदर केस, जब मैं रिबिस की बात करूँ, द रियल एस्टेट थिंग दैट आई हैव, इफ आई वॉन्ट टू सेल समथिंग एज अ डेवलपर और समथिंग, तो फिर मैं ऑब्वियसली फेसबुक का ये करता हूँ. बट अगर मुझे डेवलपर से टाई अप करना है, दैट यूजली डजेंट वर्क आउट फॉर मी फॉर LinkedIn. वहाँ पर ये मेरा डिजिटल मार्केटिंग काम नहीं करता है. बिकॉज इफ यू सी इन इंडिया, मोस्ट ऑफ द डेवलपर्स आर नॉट ऑनलाइन, ठीक है. मैं उनको ऑनलाइन लेके आ रहा हूँ. वैन आई गो तो मैं पहला पिच करता कहते हैं, आप पहला डिजिटल मार्केटिंग पे आ जाओ, बाकी की बात बाद में कर लेते. तो मोस्ट ऑफ द डेवलपर्स आर नॉट ऑनलाइन, तो इसको मैं कैसे कैटर करूँ. तो देन द ट्रेडिशनल वेज कम इन के, चलो ठीक है आई डू टेली मार्केटिंग. मैं किसी को बोल रहा हूँ, भाई कॉल कर, मेरा अपॉइंटमेंट फिक्स कर, मैं जाता हूँ, मिलता हूँ, आई गेट देम ऑनलाइन. दैट्स हाउ द कनेक्शन इज बिल्ड, ठीक है. सो फर्स्ट यू हैव टू आइडेंटिफाई कि कौन सा मार्केटिंग आपको बेस्ट सूटेबल रहेगा. इट टोटली डिपेंड्स ऑन वॉट प्रोडक्ट इट इज और वॉट सर्विस दैट यू आर ऑफरिंग. उसके लिए वापस से रिसर्च करना पड़ेगा. मार्केट रिसर्च एक ऐसी चीज़ है ना, आपको हर स्टेप पे करना पड़ेगा. ऐसा नहीं कि पहले आपने कर लिया, इट्स डन, और फिर आपका वो हो जाता है आगे, ठीक है. सो बट डिजिटल मार्केटिंग 90% डिजिटल मार्केटिंग कवर कर ही लेता है, वॉट एवर एस्पेक्ट्स इट इज. टुडे वॉट एवर मेंबरशिप्स आई एम गेटिंग इज थ्रू डिजिटल मार्केटिंग. मैं कि कोई मेरी टेलीकॉलिंग की टीम नहीं है, मेरी कोई भी दूसरी कोई टीम नहीं है जो दूसरे कोई मार्केटिंग कर रहा है. इट्स जस्ट दैट थ्रू डिजिटल मार्केटिंग एंड वर्ड ऑफ माउथ आई एम गेटिंग माई मेंबरशिप्स. So these are the two things that I wanted to share. So yeah, now if you want to add or we can take. Marketing का जो मेरा एक, अभी जब हमने IPO किया ना अपनी कंपनी का, तो जैसे normally हम समझते हैं marketing तो is for the sales, to help the sales people to sell, right? तो
तो इवन जब आईपीओ भी होता है ना, तो द सीईओ ऑफ अ कंपनी और द प्रमोटर्स ऑफ द कंपनी दे सेल द विजन ऑफ द कंपनी टू अट्रैक्ट द इन्वेस्टर्स, है ना. आईपीओ ही होता है ना कि आप इन्वेस्टर्स को लेकर आते हैं. तो उसमें भी जो है मार्केटिंग, जो आप रोड शो करते हैं ना कि आईपीओ रोड शो, तो आईपीओ रोड शो इज नथिंग बट अ मार्केटिंग इवेंट. ठीक है, जहाँ पर आप जैसे जब अक्टूबर का हमने रोड शो किया तो 90% ऑफ आर इन्वेस्टर्स आर फ्रॉम ओवरसीज. ठीक है, तो जहाँ जहाँ हमारे मार्केट्स थे, सिंगापुर, US, मिडिल ईस्ट, वहाँ पर हमने रोड शो किया इन कॉन्सुलेट. अब ये कि भाई अगर हम ठीक है, एज अ सेल्स द सीईओ ऑफ अ कंपनी गोज देयर एंड ट्राई टू सेल, ठीक है, लेकिन मार्केटिंग की स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए. तो जब हमने रोड शो इज अ मार्केटिंग इवेंट, ठीक है, तो उसमें क्या हुआ कि भाई हमारी मार्केटिंग टीम ने वो प्लान बनाया कि भाई द बेस्ट वे टू सेल एंड द इजी वे टू सेल, कि वहाँ पर अगर हम चैम्बर विच आर एफिलिएटेड विथ कॉन्सुलेट, एवरी कंट्री में हमारे एम्बेसीज एंड कॉन्सुलेट होते हैं ना, तो वहाँ पर अगर हम पार्टनरशिप करते हैं और इवेंट वहाँ ऑर्गेनाइज करते हैं, सी दिस वॉज अ मार्केटिंग स्ट्रेटजी, ठीक है, एंड इट वॉज बिल्ट इन अ पार्ट ऑफ द मार्केटिंग प्लान. तो वहाँ पर जब रोड शो हुआ, ठीक है, और वहाँ जब जाके हमने सेल किया, क्योंकि एम्बेसी में और कॉन्सुलेट में कि जो वहाँ पे जो कम्युनिटी है, लोकल कम्युनिटीज, दे आर एसोसिएटेड विद द कॉन्सुलेट एंड एम्बेसीज, राइट. तो वहाँ पे और बिजनेस चैम्बर्स भी हैं, कमर्शियल अटैचे भी हैं, तो उन्होंने वहाँ पे लोगों को इन्वाइट किया और वहाँ जाके हमने जो है इसको विद द हेल्प ऑफ आवर मार्केटिंग टीम टू सेटअप द एंटायर आईपीओ रोड शो, जाके फिर ये आईपीओ को हमने वहाँ सेल किया. तो मार्केटिंग जब हम कहते हैं ना, तो नॉर्मली वी थिंक अबाउट प्रोडक्ट की मार्केटिंग या कंपनी की मार्केटिंग, तो ये व्हेन यू गो फॉर द कैपिटल मार्केट जो है ना, ठीक है, वहाँ पर भी जो है मार्केटिंग का एक आई थिंक इंटायर, इफ आई हैव टू एस्टिमेट, मोर देन 15-20% जो एफर्ट है ना, वो पूरा मार्केटिंग का रहा इसमें जो है ना, इन दी आईपीओ सेलिंग में. ठीक है, सो दैट्स अनदर इन्फॉर्मेशन अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ द मार्केटिंग इन अपार्ट फ्रॉम द कंपनी, द प्रोडक्ट, इवन इन द कैपिटल मार्केट एंड द IPOs may be generated. I'll just continue one thing. So now in the month of October, there is one big event that happens in Dubai, known as JITEX. So वहाँ पे what we thought कि हम यहाँ से एक delegation लेके जाते हैं दुबई में and उनको थोड़ा सा एक B2B meetings वहाँ पे करा देंगे. This so, what we do is every year IEC creates a theme कि इस साल का हमारा ये theme है. हम इस theme को लेके we'll do events across India, और अगर globally हुआ तो globally भी हम कर लेंगे. This year our main theme is cross-border transactions या cross-border businesses आप बोलो. So now we are going outside Indian market and launching our international chapters, जो हमने कहा था कि now India Entrepreneurs Club will become International Entrepreneurs Club, और हम international chapters को वहाँ पर launch करेंगे. Being into India, I know कि India में कैसे marketing कैसे चलती, क्या चलती है. So we had a very long discussion last week जब हम ये इसके ऊपर बात करते कि दुबई delegation लेके जाना है. We are planning our first event also in Dubai just 2-3 days after that big event. तो हम बोल रहे थे यार इंडिया में तो चलो चल जाता है कि हम फेसबुक पे ऐड कर दिया, ये कर दिया, वहाँ से सबको responses आ जाते हैं. दुबई में कैसे करेंगे, बिकॉज इट्स प्रीटी न्यू मार्केट फॉर अस, वी हैव नेवर डन एनीथिंग इन दुबई. वी तो हमने छोटा टारगेट लिया कि चलो ठीक है, अगर यहाँ पे वी डू इवेंट्स ऑफ अराउंड 1,000 people, 1,500 people के चलो इतना कर लेते, बिकॉज वो एक्सपीरियंस आ चुका है हमें, वहाँ जा रहे तो क्या. तो वी जस्ट थॉट कि चलो ठीक है, लेट्स डू अ 50-100 का एक छोटा सा गैदरिंग करते हैं क्रॉस बॉर्डर. बहुत सारे लोग दुबई में बैठे होंगे जिनको इंडिया आके पेनिट्रेट करना है कि यार हमको इंडिया में आके बिजनेस, सी प्रॉक्सिमिटी इज वेरी, इतना दूर है नहीं दुबई एंड इंडिया, बट स्टिल कुछ लोग होंगे कि यार ये यहाँ पे चल रहा है, मुझे जाके वो वहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है. वी वर जस्ट डिस्कसिंग कि क्या स्ट्रैटेजी काम करेगी कि हमको दुबई के जो लोकलाइज बिजनेसेस है वो वहाँ पे उस इवेंट में आ जाए. एक तो हम ये कर रहे हैं कि यहाँ पे हम मार्केटिंग कर लेंगे, हम 15-20 लोग को यहाँ से वहाँ दुबई लेके चले जाएंगे, वो जो JITEX इवेंट है वहाँ पे भी रहेंगे, एंड देन वील आस्क देम टू बी इन आवर इवेंट एज वेल. तो उनको नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा दुबई के लोकलाइट से. अब वहाँ के लोग को कैसे लाए, सो ऑब्वियसली डिजिटल मार्केटिंग तो हम करेंगे बिकॉज दैट्स टेस्ट एंड प्रूव मेथड, तो वो तो हमें करना ही. उसके अलावा वॉट वी थॉट, विल टाई अप विद द चेंबर्स, लोकल चेंबर्स वहाँ पे जो है, वो वहाँ पे जो कोवर्किंग स्पेसेस है, इंक्यूबेशन सेंटर्स है, वहाँ पे देर आर प्रिटी ऑफ स्टार्टअप जो वहाँ पे से इवॉल्व होते हैं. तो हम बोले चलो ठीक है, उनसे बात करके विल ब्रिंग दैट. वी कैन नॉट 100% रिलाय ऑन डिजिटल मार्केटिंग, वाई, बिकॉज इट्स अ न्यू मार्केट फॉर अस. नहीं चला तो इवेंट भी कैंसिल नहीं कर सकते, बिकॉज ऑलरेडी वी हैव बुक द वेन्यू एंड एवरीथिंग. तो उसके लिए जस्ट टू एड ऑन दैट थिंग, तो ये थोड़े से ट्रेडिशनल मार्केटिंग कभी भी काम आते हैं कि चलो इनका सपोर्ट ले लो, विल फिल अप द स्पेस, फिर वो क्रॉस में ट्रांजेक्शन हो जाएंगे. सो एंड वंस यू ट्राई टेस्ट, उसके बाद ही यू विल कम टू नो कि उसका आउटकम रिजल्ट क्या होता है. फ्यू
कुछ एक्सपर्ट्स बोल देंगे कि ऐसा करो हो जाएगा, बट व्हेन यू डू इट तब आपको पता चलेगा अच्छा ठीक है इसका आउटकम ये है, ये नहीं चलेगा या ये चलेगा, ठीक है। यस, चलो क्वेश्चंस। फाइव तो है मेरे पास सेट, उसके पीछे बता दो। चलो चलो मार्केटिंग, चलो मार्केटिंग वाले नहीं पूछेंगे, फाइनेंस वाले तो पूछने चाहिए ना एटलीस्ट। दो तीन लोग ही खाली पूछ रहे क्वेश्चन जैसा लग रहा है, बाकी तो सारे एक्सपर्ट्स है, थोड़ा हमको ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी लग रहा है। चलो फाइव क्वेश्चंस, यस पूछो। नो क्वेश्चन, नो क्वेश्चन, नो क्वेश्चन, यू हैव नो, हाँ पूछो, पीछे पूछो, तब तक ये लोग सोच रहे, क्वेश्चन बन रहा है, पूछो। सर, नाउ यू हैज मेंशन दैट वी शुड बी यूजिंग डिजिटल मार्केटिंग एंड ऑनलाइन मार्केटिंग इन अ स्टार्टअप एज वेल, बट सर व्हेन यू गो फॉर अ डिजिटल मार्केटिंग इट्स क्वाइट एक्सपेंसिव देन द ट्रेडिशनल मार्केटिंग। इफ यू लुक एट इट वेरी पॉजिटिवली, लाइक वी हैव अ पीपीसी, so it also charges 100 rupees to 200 rupees per click, then there are SEOs that are also expensive out there, so how will we budgetize those expenses into a small startup itself? See, pehla to aapne ulta bola, traditional marketing jo hota hai na, so let's say if I want to put up a hoarding, to wo obviously costly rahega as compared to the digital marketing. So I'm talking about the small businesses, I would go for direct selling instead of posting big banners and everything. ठीक है, so what traditional marketing are you considering? क्या बोल रहे हो कि वो सस्ता होगा and this would be expensive? Like if you consider you're talking about the promotion itself, the promotional P, so the advertising thing out there, so I would be going directly to my clients or customers to talk to them. I won't go for a digital platform to connect to those people out there because it's a small business itself in the starting. No, so see कैसा होता है, 95% से ज़्यादा आपके जो बिजनेसेस हैं आपको वो ऑनलाइन ही कनेक्ट ज़्यादातर इजीली हो जाता है, ठीक है। व्हाट प्रोसेस वुड यू फॉलो अगर आपको किसी के साथ मीटिंग करना है? व्हाट यू डू यू विल फाइंड आउट अ नंबर, यू टेलीकॉल कॉलिंग करोगे आप उसको, यू विल ट्राई टू फिक्स अप अ मीटिंग, यू मीट हिम, ठीक है। आप ऐसा कर सकते कितने लोगों को मिल सकते हो इन अ डे इन अ सिटी लाइक मुंबई जहाँ पर ट्रैफिक कुछ भी नहीं है, वहाँ पर कितने दिन, एक दिन में कितने लोगों को मिल सकते हो? Consider about 5 to 6 people. ठीक है, टेक्निकली मैं पूरा दिन अगर बाहर रहा हूँ ना, I can meet not more than 3 or 4 people. ठीक है, इतनी अच्छी ट्रैफिक अपने यहाँ की है, ठीक है, 3-4 लोगों को मैंने मिल लिया। अगर आप वही ऑनलाइन बिजनेस पे आ जाओ, ठीक है, देन द अदर पार्ट इज स्पेंडिंग एनर्जी एंड द मनी दैट यू स्पेंड इन ट्रैवलिंग, ठीक है, कंसिडर दैट दोज एस्पेक्ट्स एज वेल इनटू योर दिस थिंग। मैं अगर वही फेसबुक ऐड करता हूँ, सो नाउ वन ऑफ द स्टार्टअप विच आई एम एसोसिएटेड विच इज इन डिजिटल मार्केटिंग, वो लोग दे आर मैनेजिंग अ पेज फॉर इंटीरियर डिजाइनर, इंटीरियर डिजाइनिंग कंपनी है, ठीक है, दैट पर्सन इज गेटिंग अ लीड एट 80 to 90 रुपीज पर लीड इज वॉट ही स्पेंडिंग। अब टेक्निकली में देखा जाए, अगर मैं किसी को कॉल कर रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ मिलने को, तो वो मेरा कॉस्ट ऑब्वियसली ज्यादा हो जाएगा, और मेरे को यहाँ बैठे बैठे सामने से लीड आ रही है, मैंने एक ऐड कर दिया, अ गुड ऐड जहाँ पे आई एम नॉट पुशिंग माई बिजनेस बट आई एम पुलिंग, मेरे पास कस्टमर सामने से आ रहे हैं, दे आर गिविंग माई लीड, तो वो अलग ही ये होता है। और यहाँ पे आप कोल्ड कॉलिंग कर रहे हो, कोल्ड कॉलिंग विल नॉट यूजुअली वर्क इन मोस्ट ऑफ द बिजनेसेस, बाद में कॉल करो, एक घंटे बाद कॉल करो, आई एम बिजी, दीज आर व्हाट यू विल हियर। बट अगर आप वही लीड अगर आपको सामने से आती है, तो आप बता सकते हो यार यू हैव रिस्पॉन्डेड टू माय ऐड, दैट्स हाउ इट्स वर्क। तो अगर आप टेक्निकली देखा जाए, कॉस्ट इफेक्टिव आपको हमेशा डिजिटल मार्केटिंग वुड बी लेस एज कम्पेयर टू एनी ऑफ द अदर सोर्सेज दैट यू डू। इसको भी कॉस्टली इसके लिए आ रही है, सो वी हैव गॉट लीड्स एट 30-40 रुपीज ऑल्सो, वो डिपेंड करता है कि आपका बिजनेस क्या है। नाउ इंटीरियर डिजाइनिंग इज समथिंग वेरी कॉम्पिटेटिव इंडस्ट्री, वहां पे लीड निकालना बहुत ज्यादा ये हो जाता है, इसके लिए मुझे वो आ रही है। I am also managing a real estate developer. उसको leads मिलती है 600 rupees में. So that वो 600 रुपये लगा भी देगा. But at the end अगर वो lead close होती है, you see के वो तो उसका ROI तो निकल जाता है आराम से. The profit that he is making. And you have to work smartly. आप ही hard work करो यहाँ तक, उसी ultimately उसको जाके मिलना तो आपको पड़ेगा ही एक ना एक बार. कोई कोई है जो leads आपकी फोन में क्लोज हो जाती है, जैसे कि अगर कोई मेरे का मेंबरशिप के लिए मुझे कॉल करता है, सो मुझे उसको जाके मिलने की जरूरत नहीं है। अब कोई मुझे दिल्ली से फोन करेगा मेरे को आपका मेंबर बनना है, तो मैं थोड़ा दिल्ली जाके उसको मिल के आऊंगा। इज दैट पूरा एवरीथिंग इज देयर ऑन माय वेबसाइट, आप पढ़ो और उसको ये कर लो। फ्यू थिंग्स, फ्यू बिगर कॉन्टेंट, लाइक सॉफ्टवेयर एक इंडस्ट्री पकड़ लो, IT इंडस्ट्री पकड़ लो, कोई कोई चीजें जहां पे आपको पर्सनली जाके मिलना ही पड़ेगा, उसके बाद ही यू कैन क्लोज इट। बट अल्टीमेटली दिस इज अ स्मार्टर एंड द बेस्ट वे टू फिगर आउट दैट्स डिजिटल मार्केटिंग, एंड यू कैन कीप अ ट्रैक ऑफ योर एड्स, दैट्स द बेस्ट पार्ट। मतलब मेरे को पता चलता है कि यार मेरे, मैं अगर 2000 रुपये स्पेंड किया, 5000 रुपये स्पेंड किया, इतना मेरे को रीच मिला है, इतने लोगों ने देखा है। द बेस्ट पार्ट ऑफ डिजिटल मार्केटिंग आई टेल यू, जो अभी हमने करना स्टार्ट किया है, सॉरी थोड़ा लंबा कर रहा हूँ, तो जो अभी हमने करना स्टार्ट किया, व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू इज वी आर प्लेइंग मोर ऑन डेटा, नाउ डेटा एनालिटिक्स जो भी नए नए टर्म्स आ रहे हैं, व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू इज
I have my past customers, जिनको मैंने pitch किया हूँ, जिनको पता है मेरे बारे में. I am retargeting those persons. You have a tool on Facebook. आप वो email IDs upload कर दो, you can retarget that. तो I can be very specific with my ads कि ये 500 लोग हैं जिनको मैं last एक साल में मिला हूँ. Many times what happens is मैंने इनको pitch कर दिया, ठीक है वो बंदा travel कर रहा है, busy है, पता नहीं कुछ भी रीजन होता है जिसके वजह से वो हमारा डील नहीं हो पा रहा. बट इफ आई हैव हिज ईमेल आईडी, इफ आई ऑल्सो हैव हिज कॉन्टैक्ट नंबर, तो जैकपॉट है फिर तो. अगर दोनों डिटेल्स मेरे पास है तो स्पेसिफिकली उसको ही ऐड दिखेगा. व्हाट हैपेंस इज मैं स्पेसिफिकली उन 500 लोगों के लिए आके ऐड रन करता हूँ और वो उन्हीं लोगों को खाली दिखेगा, बाकी किसी को भी नहीं दिखेगा. सो दैट्स अ स्पेसिफिक टारगेट मार्केटिंग दैट आई एम डूइंग. तो चलो ठीक है, अभी वो फ्री है, उसको ऐड आ गया, अरे यार इसको तो मैं 6 महीने पहले मिला था, हमारी बातचीत अधूरी है, लेट्स कॉल हिम वंस अगेन. सो दीज टूल्स आर देयर ऑनलाइन. ऑफलाइन यू कैन नॉट डू ऑल दीज थिंग्स, रीटारगेटिंग और ये सब चीजें जो है वो. जैसे आप ये कह रहे हो कि मार्केटिंग इज कॉस्टली, ठीक है, और आपको आपका कोई स्टार्टअप बिजनेस है एंड यू टू रीच आउट टू मल्टीपल ऑडियंस, है ना. तो उसमें एक स्ट्रैटेजी ये भी कर सकते हैं कि एक तो पेड मार्केटिंग है, यू पे टू द जैसे लिंक्डइन, ठीक है ना. लिंक्डइन के ऊपर जो है ना, यू विल फाइंड देर आर नेटवर्क मार्केटर्स जिनके पास में 10,000-20,000 का कनेक्शन है, ठीक है. तो अर्लियर क्या होता था कि वो लोग भी ना चार्ज करते हैं कि भाई आप गिव मी द कंटेंट, आई विल पब्लिश, लेकिन आपको इतना देना होगा, ठीक है. अब वहाँ पर जो है ना, आप जो पार्टनरशिप उनके साथ में डील कर सकते हैं, ठीक है. और लोग अभी ये ट्रेंड आ रहा है आउटकम बेस्ड, ठीक है, कि भाई ठीक है दिस इज माई कॉन्टेंट, यू पब्लिश इट, इफ आई गेट द बिजनेस देन आई शेयर दिस मच रेवेन्यू, रादर देन पेइंग फिक्स कॉस्ट जो है ना, कि आपको मैं जैसे 5,000 rupees दूंगा पर मंथ, रादर कि भाई ये मेरा प्रोडक्ट है. एंड एज यू सेड कि ट्रैकिंग इज वेरी इजी, कि अगर उसकी मार्केटिंग से आपको 10,000 rupees का बिजनेस आया है तो यू विल नो, ही विल नो, है ना, दोनों को मालूम पड़ जाएगा ना कि भाई उसकी मार्केटिंग के थ्रू 10,000 rupees का बिजनेस हुआ है. एंड देन यू कैन मेक अ डील कि भाई जब 10,000 का बिजनेस हुआ तो विल शेयर 20% विथ यू, रादर देन पेइंग 1,000 rupees फीस एक महीने का, मैं आपको 20% दूंगा उस आउटकम पे जो है. तो आउटकम बेस्ड अप्रोच से जो है ना, आप इस तरह से पार्टनरशिप बिल्ड कर सकते हैं, ठीक है. एंड देन यू कैन रिड्यूस योर कॉस्ट फॉर मार्केटिंग जो है ना. सो दिस मार्केटिंग इज नोन एज इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग, टू बी वेरी स्पेसिफिक. तो देर आर माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स एंड देर आर सेलिब्रिटी इन्फ्लुएंसर्स जिनके साथ ये करता है. अभी यूजुअली क्या होता है ना, इफ यू हैव अ प्रोडक्ट, द बेस्ट पार्ट यू कुड डू इज गिव फ्यू प्रोडक्ट्स फ्री टू योर कस्टमर्स, ठीक है. उनको फ्री दोगे, उनको अच्छा लगेगा, दे गो आउट ऑन सोशल मीडिया, हैशटैग वैशटैग सब उनका चालू रहता है, दे विल गिव यू रिव्यूज, और वो आगे और उनके फ्रेंड सर्कल में आपका मार्केटिंग करते हैं, ठीक है. सो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग इज द नेक्स्ट थिंग दैट वुड बी हैपनिंग. अभी बहुत सारा ट्रेंड वो चालू हो चुका है. देर इज वन ऑफ माई फ्रेंड जिसने एक इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग का प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है. दोज आर मोर टारगेटेड ऑन माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स, बिकॉज क्या होता है, सेलिब्रिटी में यू कैन नॉट जज, सेलिब्रिटी इन्फ्लुएंसर्स में कैन नॉट जज, ठीक है वो बोलने की बात अलग हो जाती है, कोई अगर समझो कोई SRK सलमान कोई भी अगर इंडोर्स करता है, डिफरेंट थिंग एंड दे चार्ज गुड अमाउंट ऑफ रुपीज. बट देर इज अ माइक्रो इन्फ्लुएंसर ग्रुप जिनका फॉलोअर्स लेट्स से 10,000 to 100,000 के आसपास में होता है. दे टेक अ वेरी नॉमिनल अमाउंट एंड दे टॉक अबाउट योर ब्रांड एंड दैट्स वेरी इफेक्टिव. तो देर इज वन प्लेटफॉर्म, ऐसे कुछ प्लेटफॉर्म्स है जो ये माइक्रो इन्फ्लुएंसर्स करते हैं. वट यू कुड ऑल्सो डू इज कुछ ऐसे आइडेंटिफाई करो, लाइक ही सेड कि कुछ आइडेंटिफाई करो कि कौन ऐसे है, उनको अपना प्रोडक्ट फ्री में दो, कुछ जा नहीं रहा, जस्ट अ कॉस्ट एक थोड़ा सा, या सर्विस आई डोंट नो हाउ दैट वुड वर्क आउट, बट प्रोडक्ट अगर है यू कैन गिव दैट प्रोडक्ट टू देम एंड दे कैन यूज इट एंड दे कैन शेयर देयर रिव्यूज. So that's the other good marketing that would be happening in the future. I have 30,000 connections on LinkedIn. So, किसी को कुछ चाहिए तो बता देना. Yes. Next. हाँ. पूछो ना. नहीं. मेरे को लगा question आ रहा है सब बाहर. हो गया? No questions. Nothing. Sure. ठीक है. नाज़रीन, आज के session में हमने marketing, marketing plan और किस तरह से market size बनाई जाती है. और स्पेशली हमने आज डिजिटल मार्केटिंग पे काफ़ी कुछ सीखा, जिसमें हम सोशल मीडिया मार्केटिंग, ऑनलाइन मार्केटिंग और डिजिटल मार्केटिंग के बारे में हमने सीखा. अब इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह हमारी मुलाकात अगले सेशन में होगी. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.